मोटर रनिंग कंडीशन में है और उसका साउंड चेंज होने लगा, जैसे कि अब नॉर्मल साउंड होने लगा, तो उसमें क्या प्रॉब्लम होता है चलिए जानते हैं। आप देख सकते हैं मेरे पास ये एक 3 फेस पैरेलल के इंडक्शन मोटर है जो 55 किलोवाट रेटिंग का है। ये चल रहा था और इसका साउंड चेंज होने लगा, तो हमने चेक किया और पाया कि उसका फ्रंट वाला बेयरिंग जो ड्राइव एंड वाला बेयरिंग वो थोड़ा जाम लगने लगा है। तो इसका हम पीछे वाला भी बेयरिंग चेक किए, हम पीछे वाला बेयरिंग सही पाए, उसका बेयरिंग डैमेज नहीं है। तो हम चले आए सीधा फ्रंट बेयरिंग में, उसका फ्रंट बेयरिंग को हम चेंज कर दिए हैं, ये जो टिमकेन का बेयरिंग है। तो अभी हमारा मोटर सही चलेगा। तो मेन बात ये है, अगर हमारा मोटर में साउंड लगने लगा, साउंड आने लगा है एबनॉर्मल, तो इसका मेन रीज़न होता है बेयरिंग प्रॉब्लम। तो हम अगर बेयरिंग दोनों को चेंज कर देंगे तो ये सही हो जाएगा।